ओ हेलो गाइस, तो आज हम ट्रैक्टर चलाएंगे फर्स्ट टाइम। तो देखते हैं चलाने आता है कि नहीं। नांगल ड्राइवर साहब खाना खाने गया है, तो हम कुछ प्रैक्टिस करते हैं, देखते हैं चलाने आता है कि नहीं। इसको पहले करेंगे क्या है, इसको पूरे नीचे उतारते हैं। इसी बात नहीं हो गया, चालू हो गया।